मेरे को लगा था भाई मेरी लाउड है, लेकिन बाइक की रैपिंग फाइनल हो गई है। कहाँ से होनी है? अरे बहुत बहुत मुबारक। पूरी सेलिब्रेशन भाई कावासाकी वाले ही बोलेंगे भाई कितने दगाबाज हो तुम। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। कैसे हैं आप सब? आप सबको पता है मैं एज अ इन्फ्लुएंसर काम करता हूँ। और इन्फ्लुएंसर क्या काम करते हैं कि भाई ब्रांड्स की डील आती है हमारे पास और हम उनको प्रमोट करते हैं, उनके लिए ऐड शूट करते हैं और ऐसे ऐसे करके हम पैसा कमाते हैं। तो मेरे पास ना कल रात में एक ईमेल आता है, जेम्स करके एक बंदा है, फोटोपिया करके एक वेबसाइट है, उसके लिए कोलैबोरेशन लेकर आते हैं और मेरे को बोलते हैं कि भाई 30 सेकंड के देगा मुझे $1500। मैं कहा यार डील अच्छी है। सो मैंने भाई उसको रिवर्ट करा, मैं कहा भाई कॉन्ट्रैक्ट वगैरह है तो भेज, एंड जो भी फर्दर डिटेल्स है वो आपको मेरे को भेजो एंड शुरू करते हैं काम करना। सो मेरे पास ना एक SRC फाइल का 2 लिंक आते हैं, एक ड्राइव पे और एक मेगा करके एक वेबसाइट होती है उस पर। सो मेरे को ना दिमाग में थोड़ा सा नॉक हुआ। सो मैंने ना उसे अपने लैपटॉप में ऑन करा, ना मैंने फ़ोन में ऑन करा। मेरे पास ये टैब है, ये मेरे फ्रेंड के घर पे था, मैंने फटाफट ये मंगाया, इसमें से सारी की सारी अपनी आईडीज़ लॉग आउट करी और मैंने फटाफट वो लिंक डाउनलोड किया। और जब मैंने वो लिंक से डाउनलोड करा तो 700 MB के आसपास की एक फ़ाइल थी SRC। मेरे दिमाग में एक छोटा सा डाउट आया कि यार PDF क्यों नहीं है और वर्ड फाइल क्यों नहीं है। उस बंदे ने SRC फाइल मुझे क्यों भेजी? मैंने गूगल करा SRC फाइल होती क्या है, मेरे को ज़्यादा कुछ नहीं मिला, कन्वर्टर वगैरह मिला। सो उसके बाद मैंने यूट्यूब पे खोला SRC फाइल कन्वर्टर, तो मेरे को पता चला कि भाई आजकल एक स्कैम हो रहा है जिसमें आप प्रमोशनल एक्टिविटी बोल के लिंक्स भेजते हैं और उन फाइल्स को आप जैसे ही अपने सिस्टम पे डालते हो आपका पूरा का पूरा सिस्टम हो जाता है हैक। सच्ची बता रहा हूँ उस टाइम में मेरी एकदम से फट गई। मैंने जैसे ही गूगल पे देखा कि भाई ये चल रहा है आजकल स्कैम और तुम्हारा भाई भी शिकार बन जाता। और ये ऐसा वैसा कोई स्कैम नहीं है, मतलब अच्छे लेवल पे चल रहा है। और अगर एक बार आपके सिस्टम में ऐप सही से इंस्टॉल हो जाए तो प्रॉपरली बैंड बजा देती है आपके सिस्टम की। सो मेरे पूरे लॉगिन्स वगैरह उनके पास चले जाते। थैंक्स गॉड हमारा पेज इंस्टा और यूट्यूब का सेफ़ है। दिमाग लगा लिया, लॉग आउट कर लिया और ऐसे पीसी मैंने डाउनलोड करा जिसमें कुछ भी नहीं था। सो अभी इसको फॉर्मेट कर लेते हैं और बाल बाल में बचा। सो अगर आपके भी कोई इन्फ्लुएंसर फ्रेंड है तो उनके साथ भी आप ये पार्ट ज़रूर शेयर करना। भाई मैं बचाऊँ, मैं चाहता हूँ आप लोग भी बचो, क्योंकि एक बारी को जब अगर हैक हो जाए ना तो रिकवर करने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आती है और बहुत कम चांस बचते हैं कि आपका पेज रिकवर हो पाएगा या नहीं। बिलीव कर लेते हैं मेरे कर्म अच्छे थे, आप सबका प्यार था, तुम्हारा भाई सेफ बैठा है, रोज़ रोज़ वीडियो अपलोड करने का ट्राई करता है, बट 1-2 दिन लग जाते हैं लेकिन अपलोड हो जाती है। वैसे आज का दिन बहुत लंबा जाने वाला है क्योंकि मेरे को आज एक फ्रेंड से मिलना है, कावासाकी के शोरूम जाना है और रात में आज है BMW राइडर्स के साथ एक छोटी सी राइड। सो वो भी इंजॉय करना है तो साथ साथ आपको लेके चलेंगे। बस सबसे पहले इसको मैं कर लेता हूँ फॉर्मेट। सो ये फोटोपिया करके ना RAR फाइल बनी थी, इसमें वायरस था, इसको हम कर देते हैं डिलीट। और भाई लोग एक छोटी सी आपकी हेल्प चाहिए। सो ये जो मेरा टैब है ना, इसकी एक साइड पे टच चलती है और एक साइड पे इसकी टच नहीं चलती क्योंकि यहाँ से इसकी टच टूटी हुई है। सो अगर आप मेरी हेल्प कर सकते हो इसकी स्क्रीन, इसकी टच को रिपेयर करने में तो मुझे प्लीज़ कमेंट ज़रूर करना। ASUS का ये लैपटॉप है, बोले तो टैबलेट है और इसका मॉडल नंबर मैं स्क्रीन पर डाल दूँगा। तो जी टाइम हो रहा है सुबह के 11:30 और तुम्हारा भाई निकल चुका है घर से। जा रहा हूँ अभी मैं कावासाकी औरम। मेरे को ना एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम था रोड ट्रिप पे जाने से पहले। आपको भी सजेस्ट करूँगा अगर आप एक सुपर बाइक ओन करते हो, एक लग्जरी कार या मतलब कहते हो ठीक ठाक गाड़ी ऑन करते हो, तो ये चीज़ आपके लिए भी मस्ट ही होगी। क्योंकि अगर मैं करा रहा हूँ, मैं अपनी जेब से पैसे लगा रहा हूँ ना इस चीज़ के ऊपर, तो भाई कुछ ना कुछ तो देखा ही होगा ना मैंने भी। सो छतरपुर जाना था और मेरे को एक फ्रेंड से भी मिलना था। लाउड एनवायरनमेंट भाई मेरी गाड़ी को कुछ तो करना होगा। सो आने वाले टाइम में बोले तो आजकल में ना मैं इसके DB भी चेक करने वाला हूँ, कितने DB तक इसकी आवाज़ जा रही है। बाकी छतरपुर जाने का एक रीज़न और भी था कि मेरे को अपने फ्रेंड से मिलना था, तो मैं कहा यार आज एक तीर से 3-4 निशाने मारते हैं। घर से निकले हैं, सो एक ही बारी में सबसे मिल के आते हैं। एंड छोटी सी एक गुड न्यूज़ आप सबके लिए, बाइक की रैपिंग फाइनल हो गई है। कहाँ से होनी है, कैसी होनी है, सब कुछ डिज़ाइन हो चुका है। डिज़ाइन तो नहीं हुआ खैर,
मतलब प्लान हो चुका है। भैया रुक जाओ प्लीज़। तो जिस टाइम पे इसकी रैपिंग करवानी थी ना यार, तो मैंने इतने सारे कॉल्स करे भैया। सो जैसे मेरी बाइक का नाम है बम्बल बी, सो मेरे को ना काइंड ऑफ अ येलो ब्लैक एडिशन चाहिए था इसके ऊपर। सो मैंने बहुत सारे कॉल्स करे, बट क्या कर रहे थे लोग ना, मतलब पीला पीला छपरा सा बना रहे थे। मतलब मेरे को इतना पीला भी नहीं चाहिए था। सो एक एलिगेंट सा डिज़ाइन चाहिए था, सोबर लगना चाहिए था। सो फाइनली एक थीम चूज़ हो चुकी है। अब मेरे को बस एक आधे दिन में मीटिंग करने जाना है, और जैसे ही मीटिंग होगी 2 दिन लगेंगे इस बाइक को रैप होने में। सो मैं कहा जी बता देते हैं आपको, गुड न्यूज़ है। तो कैसा है जान भाई? क्या करा दिए? बहुत ज़्यादा लाउड हो गई है, बहुत ही फर्क आ गया। तुम्हारी से फिर भी कम है, यही लगा दूँ। सो जी मीट माय ब्रो ईशान भाई। ईशान भाई उर्फ मस्टैंग वाले। सो जी आज हम आए थे अपने भाई से मिलने, तो हम छतरपुर आए थे। तो हमने कहा भाई दर्शन दो। सो कैसी लगी भाई 900 की आवाज़? 900 की आवाज़ तो भैया क्या ही बोलूँ, क्या है अलग ये दूर से पता चल गई थी। ठीक है, अब आपने 900 की आवाज़ तो सुन ली, अब आपको सुनाएंगे हम मस्टैंग की आवाज़। डी-कैट सिस्टम इसमें लगा हुआ है, जो कि है सुपर लाउड। बेल्ट लगा लेते हैं फटाफट। अभी तो डी-कैट है भैया, अभी तो डाउन बाइक। भाई इसके ऊपर भी बहुत सारी चीज़ें प्लान चल रही हैं, तो आने वाले टाइम में आपको वो भी दिखाई जाएंगी। भाई सुपर कार वालों को ऐसे दोस्त देते हैं लोग कि भाई तेज चलाते हैं, इतनी आवाज़ निकलती है। भाई ये स्लो में देखो कैसे पटाखे मारती है। चलो जी, अब एक कॉमन सवाल जो बड़ी गाड़ी बड़ी बाइक वालों से नॉर्मली लोग पूछते हैं, भैया एवरेज कितना देता है? भैया एवरेज इतनी देती है कि बस गड्डी साथ लेके चलते रहो या कार साथ लेके चलते रहो। फिर भी मतलब अगर हम लमसम बात करें तो ऐसा कुछ नहीं भैया, एक बार फुल हो जाए, मैं कोई रैश नहीं चला रहा, टायर में हवा फुल है, कुछ भी दिक्कत नहीं है, समवेयर अराउंड 7 तक की तो निकल जाती है, खिंच जाती है। थार जितनी एवरेज दे रही है, ये बोलूँ बट यार पटाखे देखो भाई, अभी तो पूरी सेलिब्रेशन पॉप चलती है भाई दिवाली, हर दिन दिवाली है भाई ये गाड़ी तो। मेरी बाइक की आवाज़ ही नहीं आ रही, इसकी इसकी आवाज़ ही नहीं आ रही। भाई मेरी 900 की आवाज़ ख़त्म हो गई। अगर आपको इस गाड़ी के ऊपर एक डेडिकेटेड ब्लॉग देखना है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कितनी शानदार आवाज़ है। मेरे को लगा था भाई मेरी लाउड है, लेकिन तो भाई कमेंट सेक्शन खुला है आप सबके लिए। पहले तो इस वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आपको एक डेडिकेटेड ब्लॉग चाहिए मस्टैंग के ऊपर, पटाखे इसके भी कम नहीं है भाई, अगर आपको एक डेडिकेटेड ब्लॉग चाहिए मस्टैंग के ऊपर तो मुझे कमेंट ज़रूर करना। ट्राई करेंगे एक बढ़िया सा शानदार लाउड वाला ब्लॉग बनाने का। तो ये यहाँ से अब हम लेंगे राइट और पहुँच जाएंगे औरम कावासाकी, और वहाँ से कराते हैं अपनी बाइक का RSA के बेनिफिट्स भी मैं आपको बताऊँगा क्यों ज़रूरी है RSA कराना, है ना। अपनी जेब से भाई अगर पैसा डाल रहे हैं तो व्हाट वाज द रीज़न जो मैंने पैसा डाला। अब ग्रीन ही है तो हमारी, यार भैया हमारी ग्रीन है, हमारी ग्रीन है भैया, उधर देखो सबूत। सर लाइए आरसी लीजिए। सर जी ATM भी दूँ, कैश लोगे? सर जो आपका मन करे आप दे देना, कार्ड दे दो, ATM दे दो, कैश दे दो। मैं लास्ट टाइम भी आया था, RSA पता करके चला गया था, रिकॉर्ड भी करा था, लेकिन वो मैंने डिलीट कर दिया था। कितने साल चलेगा ये 365 × 2, 2 साल का है। भाई? तुम मजे लेने आए हो ना, है ना? मतलब सर आपको बताओ 2 साल का लेना है 3 साल का लेना है? 2 साल का लूंगा। रखनी मेरे को बाइक 1 साल है, लेकिन 1 साल में किसी और को बेचूंगा, बेचारा वो भी इंजॉय करेगा। चलिए ठीक है, ऐसे कर। RSA के कुछ फ़ायदे, कैश नहीं दूंगा मैं, वो दूंगा। सो जी स्टेप 1 बाइक की होगी ऑडोमीटर चेक, कि कितने किलोमीटर हमारी बाइक अब तक क्लॉक कर चुकी है। सो न्यूट्रल कर देते हैं, 6334। साउंड तो बहुत प्यारा लगा रखा है।
सो गाइस सवाल जवाब मेरे बहुत सारे चल रहे हैं कि भाई मैं पैसे खर्च कर रहा हूँ। देखो भाई इन्फ्लुएंसर है, पैसे खर्च करते नहीं हैं हम लोग जल्दी एक बारी में, अगर लेकिन पैसे खर्च कर रहे हैं देखो तो ये चीजें आपको मिलने वाली है। अब मैं बाल की खाल भी निकाल रहा हूँ उनके साथ थोड़ा बैठ वो के, तो होना भी चाहिए, है ना भाई, पैसे खर्च कर रहे हैं। सो क्वेरीज एक साल की कॉस्ट आ रही है RSA की, फोन बंद करो पहले तो, 5,000, 2 साल की आ रही है 8,000, 3 साल की 11,000, 4 साल की 14,000। बिल्कुल ठीक है, इसमें टोइंग हो जाएगी मेरी बाइक की। अगर आपका टायर कहीं मतलब लैग कर जाता है, पंचर हो जाता है, तो आपको असिस्ट कर देंगे आके, आपका टायर पंचर ठीक कर देंगे। फ्यूल खत्म हो जाता है तो कितना फ्यूल दोगे? फ्यूलिंग के लिए चार्ज करेगा वो, आप जितना लेके आए। पैसे भी लोगे? फ्यूलिंग का चार्ज तो लेगा ना जो। ठीक है भाई, वो ले लेंगे। टैक्सी बेनिफिट, टैक्सी भी दोगे आप मेरे को? टैक्सी बेनिफिट मिलेगा अगर आप ऑन जैसे जाते हैं ना कहीं पे, हाँ। होटल अकोमोडेशन के लिए जाना पड़ जाए कई बार, ठीक है, तो तो वहाँ टैल का की भी वो मेरे जो को fare सर्विस होगा ना, वो देंगे, मिल जाएगा आपको। बैटरी जंप स्टार्ट देंगे, अगर गाड़ी की चाबी खो जाती है तो वहाँ भी असिस्ट करेंगे। साइड पे अगर थोड़ा बहुत रिपेयर कर सकते हैं वो भी कर देंगे। मेरा मेन मुद्दा ये कराने का ये है, आज से 1-1.5 साल पहले की बात है, मैं उस ट्रिप का नाम नहीं लेना चाहता। ट्रिप पे हुआ क्या था, एक बाइक के साथ में थोड़ी मिस हैपनिंग हो गई थी। सो उस बाइक को 200 किलोमीटर तक लेकर आना था और उस चीज़ के उस ट्रक वाले ने लिए थे 20-22 हज़ार रुपये। ठीक है, तो यार 5-6 हज़ार पे तो ठीक है। लेकिन आप वो चीज़ देखो ना, अगर वही 5,000 लगे होते या 8,000 रुपये सपोज 2 साल के लिए लिए होते तो इतना नहीं लगता। अपने फ़ोन से RSA वालों को कॉल करा है, कुछ डाउट्स हैं वो निपटाएंगे। इनकी भी बाल की खाद निकाल दूँगा, ऐसे नहीं दूंगा इन्हें मैं अपनी मेहनत की कमाई। हेलो यस सर, रिक्वेस्ट आई है आपकी रोड साइड असिस्टेंस मेंबरशिप के रिगार्डिंग। मैम मेरे ना 2-3 डाउट्स थे, मेरे को वो क्लियर करने थे। ठीक है, तो जैसे मैं ट्रैवल करता हूँ ऑल ओवर इंडिया, तो मैं दिल्ली से हूँ, ये ऑल ओवर इंडिया वैलिड रहता है? हाँ, ऑल इंडिया का प्लान है सर हमारे पास। कावासाकी का कौन सा मॉडल है आपकी? Z900। साल में मैम मैं कितनी बार ले सकता हूँ RSA? अनलिमिटेड नंबर ऑफ टाइम्स ले सकते हैं सर। ओए रे ज़्यादा मत कर देना, ज़्यादा हो गया, इतने तो है ही नहीं इसमें। काम करते हैं। उधारी लेकर आया हूँ 8,000। ये ठीक है। डन जी डन। भाई कावासाकी वाले ही बोलेंगे भाई कितने दगाबाज हो तुम, BMW का छल्ला लगा रखा है तुमने। इनको क्या पता भैया, सपने तो स्टार्ट करेगा। RSA मैंने करा लिया 2 साल का, 8,000 रुपये का मेरे को कॉस्ट करा। अभी वैसे आपका भाई जा रहा है घर, क्योंकि बज रहे हैं 4, लग रही है भूख बहुत तेज़, और उसके बाद मेरे को शाम को जाना है BMW ग्रुप के साथ। बहुत बहुत मुबारकें, फुल भाई बन गए अब तो है, फुल Z900 है भाई। भड़क कर रखी है आपने भी सही। अरे एग्जॉस्ट गिर गया था मेरा परसों। हमें मिले थे हमारे प्यारे प्यारे मयंक भैया, जिन्होंने लिए Z900। सेम भाई भाई हो गया हमें, सेम मॉडल सेम कलर। बट जी इन्होंने जो एग्जॉस्ट डाला हुआ है बहुत महंगा है कि दिखता ही नहीं है वो। बहुत महंगा है, अंडरवैली एग्जॉस्ट है। चले भाई, बहुत अच्छा लगा मिलकर। सेम पाजी को तो यूं करके मिलना पड़ता है, पाजी इतने लंबे हैं। टेक केयर पाजी।